गांव के बीचों बीच खड़ा था एक विशाल बरगद का पेड़। उसकी जड़ें जमीन में इतनी गहरी थीं कि लगता था धरती से उसका रिश्ता सदियों पुराना है। उसकी शाखाएं आसमान तक फैली थीं, जैसे किसी ने अपने हाथ फैलाकर पूरे गांव को गले लगाया हो। बचपन से ही बच्चे उसकी जड़ों पर झूले डालकर खेलते थे। गर्मियों में महिलाएं उसकी छांव में बैठकर बातें करतीं और बुजुर्ग रात को वहीं पर किस्से सुनाते। बरगद का पेड़ गांव का सबसे बड़ा साथी था। फिर एक साल गांव में भयंकर सूखा पड़ा। कुएं सूख गए, तालाबों में दरारें पड़ गईं और खेत बंजर हो गए। लोग परेशान थे, पशु पक्षी प्यास से मरने लगे। गांव में निराशा छा गई। तभी एक दिन एक बच्चा खेलते खेलते बरगद की जड़ों के पास गया। उसने देखा कि जमीन वहां अभी भी नम है। यह बात उसने अपने पिता को बताई। गांव वालों ने मिलकर वहीं खुदाई शुरू की। धीरे धीरे मिट्टी हटाते हटाते एक छोटा सा पानी का सोता निकल आया। गांव वाले खुशी से झूम उठे। उन्होंने उस पानी को बांधकर कुएं बनाया। धीरे धीरे खेतों में हरियाली लौट आई, पशु पक्षी फिर से जीवित हो गए। गांव बच गया। उस दिन से बरगद का पेड़ सिर्फ छाया देने वाला नहीं रहा, बल्कि जीवनदाता बन गया। लोग उसे प्रणाम करते, उसके नीचे दीप जलाते और हर साल उत्सव मनाते। बच्चे उसे गांव का रक्षक कहते। बरगद का पेड़ चुपचाप खड़ा रहता, लेकिन उसकी जड़ें हर किसी को यह सिखाती कि सच्ची ताकत गहराई में होती है और जो धरती से जुड़ा रहता है वही दूसरों को जीवन दे सकता है। जंगल की सुबह। जंगल में सुबह का समय था। सूरज की सुनहरी किरणें पेड़ों के बीच से छनकर आ रही थीं। तोते चहचहा रहे थे, मोर अपने पंख फैलाकर नाच रहे थे। तालाब के पास एक बड़ा प्यारा हाथी पानी में छपाछप कर रहा था। वहीं पास में एक शरारती बंदर बेलों पर झूलते हुए गाना गा रहा था। जंगल मेरा, मस्ती मेरा, मैं हूं सबका हीरो। बंदर की शरारत। बंदर ने अचानक छलांग लगाई और हाथी की पीठ पर जा बैठा। बंदर बोला, अरे मोटू भाई, तुम तो पूरे जंगल का ट्रक हो। हाथी मुस्कुराते हुए बोला, और तुम तो जंगल का रेडियो हो, हर वक्त शोर मचाते रहते हो। दोनों हंसने लगे और उनकी दोस्ती की शुरुआत हुई। जंगल रेस की शुरुआत। बंदर ने कहा, चलो आज देखते हैं कौन सबसे तेज है। हाथी ने भी हामी भर दी। जंगल के सारे जानवर इकट्ठा हो गए। तोते ने सीटी बजाई और रेस शुरू हुई। बंदर पेड़ों पर कूदता, हवा में फ्लिप करता आगे बढ़ रहा था। हाथी जमीन पर दौड़ रहा था, उसके भारी कदमों से धरती हिल रही थी। फनी एक्सीडेंट। बंदर बहुत तेजी से भाग रहा था कि अचानक केले के छिलके पर फिसल गया। धड़ाम। सारे जानवर हंसने लगे। हाथी तुरंत अपनी सूंड से बंदर को उठाकर बोला, दोस्ती में गिरना उठना चलता है, असली जीत साथ निभाने में है। बंदर मुस्कुराया और बोला, तुम सच में मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो। जंगल की पार्टी। रेस खत्म होने के बाद सारे जानवर तालाब के पास इकट्ठा हुए। हाथी और बंदर पानी में कूदकर छपाछप करने लगे। तोते गाना गाने लगे, मोर नाचने लगे। बंदर हाथी की पीठ पर बैठकर बोला, आज से हम दोनों जंगल के सबसे अच्छे दोस्त हैं। मोरल एंडिंग। सूरज ढल रहा था, जंगल सुनहरी रोशनी से चमक रहा था। हाथी और बंदर साथ खड़े मुस्कुरा रहे थे। दोस्ती में जीत हार नहीं होती, असली मजा साथ रहने और एक दूसरे को संभालने में है।